हेलो एवरीवन, वेलकम टू अन अकेडमी जुडिशी. सो देर इज़ अ गुड न्यूज़ फॉर ऑल ऑफ यू. फॉर द बेस्ट बंगाल जुडिशी एग्जाम रैपिड रिवीजन बैच इज गोइंग टू बी स्टार्टिंग फ्रॉम द 23rd ऑफ जैन. सो आप वेस्ट बंगाल के लिए अगर आपको प्रिपरेशन करनी है देन दिस बैच इज बेस्ट फॉर यू. सो अलॉन्ग विद मी थ्री अदर एजुकेटर्स विल बी टेकिंग योर क्लासेज एंड ये बैच जो है आपका 23rd जैन से स्टार्ट होगा. सो वॉट आई विल बी टीचिंग यू इज द सब्जेक्ट दैट इज लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स, एविडेंस एक्ट, सीपीसी, मोहम्मदन लॉ, पार्टनरशिप एक्ट एंड द कॉन्स्टिट्यूशन. सो ये सब्जेक्ट्स जो हैं दीज ऑल सब्जेक्ट्स आई विल टीच यू एंड द रेस्ट ऑफ द सब्जेक्ट्स माई फेलो एजुकेटर्स विल टीच यू. एंड इन दिस बैच यू आर गोइंग टू रैपिडली रिवाइज ऑल द सब्जेक्ट्स दैट इज इन योर वेस्ट बंगाल जुडिशरी सिलेबस. सो ऑल सब्जेक्ट्स वी आर गोइंग टू मेक यू रिवाइज अकॉर्डिंग टू योर एग्जाम. सो यू कैन जस्ट जॉइन दिस बैच फॉर द रैपिड रिविजन. And the duration of this batch is going to be three months. So you can just complete your syllabus within 3 months. आप जो है अपना syllabus complete कर सकते हो. So to join this batch, link जो है आपको description, you will get the link of the batch in the description box. And along with this, you can just use the code that is आपको description box में मिल जाएगा. आप code use करोगे अगर then you can get 10% off on the judiciary subscription. And side by side you can save the money also. So details each and everything you will get in the description box. And don't forget to use the code that is VB Law. I'll just tell you the code. You can just use this code while taking the subscription and you can save 10% off on the on your subscription plan. And this is the scholarship test that is going on learners. So you can also give this scholarship test and you can win the scholarship and you can prepare for your exam without paying any fee, as you can 100% up to scholarship up win kar sakte ho. And these rank holders will also get a chance to meet these two our educators, that is Anil Khanna sir and Tansukh Paliwal sir. So in today's video, I'm going to make you revise, that is reference, review and revision. So West Bengal ke jo aapka syllabus hai, usme bhi I'm going to make you revise, that is CPC we are going to start. So first of all, I'm going to start with the CPC. So if you want to rapidly revise CPC, you can just join the classes. And how we'll revise CPC? We'll just interlink the order sections with the orders, so that you can have better clarity on this subject. So by interlinking the sections and orders, you can make the CPC easy. So in this way, we are going to revise CPC rapidly for your exam. So in today's video, I am going to discuss these three topics, that is reference, review, revision. So reference, review, revision is dealt under with sections. These are dealt under, reference is dealt under section 113. Review is dealt under section 114 and revision is dealt under section 115. Reference is to be read with order 46 and review is to be read with order 47 and revision is only dealt under, that is section 115. So you need to remember these sections and orders also. So directly sometimes these sections and orders are itself asked in your pre-exam. So what is reference? So section 113 CPC empowers a subordinate court. So what this is empowering? This is empowering a subordinate court that they can refer the matter to the high court. Okay, matter kisko refer kar sakti hai subordinate court to the high court. So when the matter is referred to the high court, when regarding during the pendency of a case. So agar court satisfied hai that during the pendency of a case before it, that is involving a question regarding what? The validity of any act, ordinance, regulation or of any provisions that is contained in any act. So if the subordinate court is having a doubt during the pendency of the case regarding anything that is question as to the validity of any act, ordinance or regulation, then they can always refer to the higher court, that is the high court. So that's why this is called as reference, because subordinate court is referring the matter to the higher court, that is the high court. So what is the purpose behind this? Okay, reference ka purpose kya hai? What is the object behind this? The underlying object for the provision of reference is to enable the subordinate court. Ye enable karta hai subordinate court ko, that in non-appealable cases,
जहाँ पे अपील्स नहीं फाइल की जा सकती है, सो दैट इन नॉन अपेलेबल केसेस द सबॉर्डिनेट कोर्ट जो है ठीक है वो ओपिनियन ले हाई कोर्ट का इन एब्सेंस ऑफ एन क्वेश्चन ऑफ लॉ, ठीक है, एंड टू अवॉइड एनी एरर, सो दैट कि वो कोई एरर को अवॉइड कर सके विच कैन नॉट बी रेमिडीड लेटर ऑन बिकॉज दिस इज अ नॉन अपेलेबल केसेस. तो ऐसा कोई भी मैटर जिसको बाद में करेक्ट नहीं किया जा सकता, सो इट इज़ ऑलवेज बेटर टू टेक द एडवाइस ऑफ ए हायर अथॉरिटी दैट इज द हाई कोर्ट. सो रेफरेंस मस्ट बी मेड बिफोर द पासिंग ऑफ द जजमेंट इन द केस. वॉट इज रिटन हियर इज दैट द कोर्ट इज सेटिस्फाइड दैट अ केस इज पेंडिंग. सो रेफरेंस जो है दैट इज ऑलवेज मेड बिफोर द पासिंग ऑफ द जजमेंट इन द केस. सो फॉर रेफरेंस वॉट इज द प्रोसीजर फॉर द रेफरेंस. रेफरेंस के लिए प्रोसीजर क्या है दैट इज गिवन इन ऑर्डर 46. तो रेफरेंस जो है वो कौन कर सकता है. रेफरेंस मे बी मेड बाय द कोर्ट इधर सुओ मोटो, कोर्ट सुओ मोटो भी कर सकती है, या ऑन द एप्लीकेशन ऑफ एनी पार्टी, या फिर कोर्ट एप्लीकेशन पे भी कर सकती है किसी पार्टी पे. तो ड्यूरिंग जब कोर्ट रेफर करती है केस को, सो कोर्ट उस टाइम पे क्या कर सकती है सबॉर्डिनेट कोर्ट, या तो वो स्टे कर देगी प्रोसीडिंग्स को, नॉट विल इधर स्टे द प्रोसीडिंग्स, या फिर वो डिग्री या ऑर्डर पास कर देगी दैट इज कंटिजेंट अपॉन द डिसीजन ऑफ द हाई कोर्ट ऑन द पॉइंट रेफर्ड. ठीक है, जो कंटिजेंट होगी किसके ऊपर, ऑन द डिसीजन ऑफ द हाई कोर्ट ऑन द पॉइंट रेफर्ड विच कैन नॉट बी एग्जीक्यूटेड अंटिल द रिसीप्ट ऑफ द कॉपी ऑफ द जजमेंट ऑफ द हाई कोर्ट ऑन द रेफर्ड. जिसको एग्जीक्यूट नहीं किया जा सकता जब तक हाई कोर्ट की जजमेंट नहीं आ जाती है. तो वंस द हाई कोर्ट गिव्स द जजमेंट, अगर एक बार हाई कोर्ट ने जजमेंट दे दी, तो सबॉर्डिनेट कोर्ट जो है उसी के ग्राउंड्स के ऊपर उसको जो है अपना डिसीजन सुनाना होगा. तो वेदर रेफरिंग कोर्ट हैज नॉट कंप्लाइड विद द कंडीशंस लेड डाउन फॉर मेकिंग रेफरेंस, तो हाई कोर्ट के पास पावर है कि वो रिटर्न कर सकती है केस को अमेंडमेंट के लिए. तो हाई कोर्ट किसी भी टाइम पे हाई कोर्ट के पास पावर है, हाई कोर्ट जो है वो ऑल्टर भी कर सकती है दैट कैन कैंसल और सेट असाइड एनी डिग्री और ऑर्डर दैट इज पास बाय द कोर्ट दैट इज मेकिंग द रेफरेंस. सो द हाई कोर्ट में डायरेक्ट द कंसर्न जज टू पे पर्सनली द कॉस्ट ऑफ द रेफरेंस. सो दिस इज रिगार्डिंग रेफरेंस. रेफरेंस कौन किसको करता है, सबॉर्डिनेट कोर्ट हाई कोर्ट को करती है. किस चीज़ के रिगार्डिंग, नॉन अपेलेबल केसेस के रिगार्डिंग, जहाँ पे अपील नहीं फाइल की जा सकती. वेयर एनी डाउट अराइजेज इन द माइंड ऑफ द जज रिगार्डिंग द वैलिडिटी ऑफ एनी लॉ ऑर्डिनेंस और रेगुलेशन, सो देयर इंस्टेड ऑफ पासिंग एन एरोनियस डिसीजन, तो सबॉर्डिनेट कोर्ट जो है दैट रेफर्स द मैटर टू द हाई कोर्ट. एंड जब मैटर रेफर किया जाता है, या तो कोर्ट स्टे कर देगी प्रोसीडिंग को, या फिर कोर्ट विल पास अ डिग्री और ऑर्डर दैट इज कंटिजेंट अपॉन द डिसीजन ऑफ द हाई कोर्ट. एंड जो हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया है उसी के बेसिस के ऊपर जो है सबॉर्डिनेट कोर्ट को अपना डिसीजन पास करना होगा, उसके अगेंस्ट नहीं जा सकते. सो दिस इज द रेफरेंस दैट इज गिवन इन ऑर्डर 46 दैट इज टू बी रेड विद सेक्शन 113 ऑफ सीपीसी. नेक्स्ट इज दैट इज रिव्यू. सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रिव्यू. रिव्यू मीन्स टू लुक वंस अगेन. So review is the judicial re-examination of the case by the same judge in certain circumstances. What is the meaning of review? This is the judicial re-examination of the case by the same judge in certain circumstances. Section 114 deals with review, read with order 47. So, agar hum generally baat karein, what is the general rule? That once the court passes the judgment, that becomes a functus officio. तो एक बार अगर एक कोर्ट जजमेंट को पास कर देती है दैट सीजेस टू हैव कंट्रोल ओवर द मैटर दैट बिकम्स अ फंक्शन ऑफिशियो. दैट मीन्स द कोर्ट सीजेस टू हैव कंट्रोल ओवर द मैटर एंड हैज नो ज्यूरिस्डिक्शन टू ऑल्टर इट. एंड कोई कोर्ट के पास कोई ज्यूरिस्डिक्शन नहीं होती है उसको ऑल्टर करने की. सो दिस इज द जनरल रूल दैट वी स्टडी अंडर द सीपीसी. बट देर इज एन एक्सेप्शन टू दिस. इसकी एक्सेप्शन है दैट इज सेक्शन 114. सो द प्रोविजन रिलेटिंग टू रिव्यू इज एन एक्सेप्शन टू दिस जनरल रूल. सो लाइक इन रेफरेंस व्हाट वी हैव सीन इज कि कोर्ट या तो सुओ मोटो या ऑन द एप्लीकेशन ऑफ द ईदर पार्टी द कोर्ट कैन रेफर द मैटर टू द हाई कोर्ट. बट हियर ऑन एप्लीकेशन फाइल करेगा एनी पर्सन दैट इज एग्रीड बाय द डिक्री और ऑर्डर. तो कोई भी पर्सन जो एग्रीव्ड है
ठीक है, एनी पर्सन दैट इज कंसीडरिंग हिमसेल्फ एग्रीव्ड कैन रेफर द मैटर, वो कैन फाइल एन एप्लीकेशन फॉर रिव्यू। ठीक है, वो एप्लीकेशन फाइल कर सकता है रिव्यू के लिए। कहाँ पे ये फाइल की जा सकती है? ऐसे केसेस में जहाँ पे कोर्ट ने अपील तो अलाउ की है बट नो अपील हैज बीन प्रेफर्ड, बट कोई भी अपील प्रेफर नहीं की गई है, या फिर बाय अ डिक्री और ऑर्डर फ्रॉम विच नो अपील इज अलाउड बाय दिस कोर्ट, यहाँ पे कोई अपील ही नहीं है, और वेयर अ डिसीजन ऑन अ रेफरेंस फ्रॉम ए कोर्ट ऑफ स्मॉल कॉजेस। वॉट इज द कोर्ट ऑफ स्मॉल कॉजेस? दैट इज द कोर्ट दैट इज सबॉर्डिनेट टू द डिस्ट्रिक्ट कोर्ट एंड हाई कोर्ट, दैट इज अ कोर्ट ऑफ स्मॉल कॉजेस। सो इन दीज केसेज द एग्रीव्ड पार्टी कैन फाइल अ रिव्यू एप्लीकेशन, सो वी कैन अप्लाई फॉर द रिव्यू ऑफ द जजमेंट टू द कोर्ट विच पास द डिक्री और द ऑर्डर, एंड द कोर्ट मे मेक सच ऑर्डर देयर ऑन एज इट थिंक्स। द रिव्यू ऑफ द जजमेंट इज अ सीरियस स्टेप, वाई? बिकॉज द कोर्ट इज रिकंसिडरिंग द सेम मैटर वंस अगेन दैट द कोर्ट हैज ऑलरेडी डिसाइडेड। सो एन एप्लीकेशन फॉर रिव्यू ऑफ द जजमेंट कैन बी मेड ऑन सर्टेन ग्राउंड्स। कौन से ग्राउंड्स के ऊपर? द फर्स्ट वन इज दैट इज इफ देयर इज डिस्कवरी ऑफ न्यू एंड इम्पॉर्टेंट मैटर ऑफ एविडेंस। अगर कोई डिस्कवरी है नई या इम्पॉर्टेंट मैटर ऑफ एविडेंस की, वहां पे फाइल की जा सकती है रिव्यू एप्लीकेशन। और वेयर देयर इज एन मिस्टेक ऑफ एन एरर, देयर इज मिस्टेक ऑफ एन एरर दैट इज अप्रिंट ऑन द फेस ऑफ द रिपोर्ट, देयर द रिव्यू एप्लीकेशन इज फाइल्ड। या फिर इफ देयर इज एनी अदर सफिशियंट रीजन दैट द कोर्ट थिंग्स फिट दैट दिस इज टू प्रोवाइड दैट इज it is in the interest of the justice that the review should be allowed, so there that can be a ground, another ground for filing a review application. So on the basis of this, because one the court is reconsidering the same matter again, so agar party ki knowledge mein koi naya important evidence aaya jo uski knowledge mein pehle nahi tha, which after the exercise of due diligence also was not within the knowledge of the party, or the party was unable to produce it at that time when the decree was passed, therefore the court ne kya kiya, what the court has done, discovery of therefore the aggrieved party can file an application for that, for the review of the, so these are the cases in which the review application can be filed by the aggrieved party. Now what is the limitation for filing a review application? Limitation kya hai review application ko फाइल करने के लिए? सो द लिमिटेशन फॉर फाइलिंग अ रिव्यू ऑफ द जजमेंट बाय द कोर्ट इज 30 डेज। दिस इज 30 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ डिक्री और ऑर्डर। सो व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ रिव्यू? द इफेक्ट ऑफ अलाउइंग एन एप्लीकेशन फॉर रिव्यू इज टू रिकॉल द डिक्री दैट इज ऑलरेडी पास्ड बाय द कोर्ट। So whether this is appealable, क्या ये appealable है? So an order granting an application for review is applicable, अगर court ने, party ने application file की and court ने allow कर दी, so उसके against appeal file की जा सकती है। So an order granting an application for review is appealable, so this is given where, this is given in order 47, that is order 43 rule 1 में ये दिया हुआ है। बट अगर कोर्ट रिजेक्ट कर देती है ऑर्डर ऑफ एप्लीकेशन को, दैट इज नॉट अपीलेबल। एन ऑर्डर ग्रांटिंग एन एप्लीकेशन फॉर रिव्यू इज अपीलेबल, बट एन ऑर्डर रिजेक्टिंग एन एप्लीकेशन इज नॉट अपीलेबल। एंड मोर ओवर नो सेकेंड अपील लाइज फ्रॉम एन ऑर्डर मेड एन अपील, कोई भी सेकेंड अपील लाई नहीं करती है फ्रॉम एन ऑर्डर दैट इज मेड एन अपील फ्रॉम एन ऑर्डर ग्रांटिंग रिव्यू। सो दिस इज रिगार्डिंग रिव्यू दैट वी हैव स्टडीड Section 114 mein, that is to be read with order 47. Now next is that is division. So section 115 of CPC deals with revision. Section 115 CPC ka revision ke saath deal karte hai. So what is the revision?
So this empowers the High Court to interfere in revision in any case that is decided by any subordinate court in certain circumstances. रिविजन का मतलब क्या है? दिस इज एम्पावरिंग अ हाई कोर्ट. ये हाई कोर्ट को एम्पावर कर रहा है कि वो इंटरफेयर कर सकती है इन रिविजन इन एनी केस, किसी भी केस में, दैट इज डिसाइडेड बाय एनी सबॉर्डिनेट कोर्ट इन सर्टेन सर्कमस्टांस. सो वेयर अ रिविजन कैन बी फाइल्ड, दैट इज गिवन अंडर सेक्शन 150. दिस इज द हाई कोर्ट मे कॉल फॉर द रिकॉर्ड ऑफ एनी केस. हाई कोर्ट के पास पावर है. हाई कोर्ट किसी भी और हाई कोर्ट में कॉल फॉर द रिकॉर्ड ऑफ एनी केस विच हैज बीन डिसाइडेड बाय एनी कोर्ट दैट इज सबॉर्डिनेट टू सच कोर्ट दैट हैज बीन डिसाइडेड बाय एनी कोर्ट दैट इज सबॉर्डिनेट टू द हाई कोर्ट एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट अगेंस्ट विच नो अपील लाइज एंड इफ सच सबॉर्डिनेट कोर्ट अपीयर्स टू हैव एक्सरसाइज द जुरिसडिक्शन नॉट वेस्टेड इन इट बाय लॉ और हैज फेल्ड टू एक्सरसाइज द जुरिसडिक्शन सो वेस्टेड or to have acted in the exercise of its jurisdiction illegally or with material irregularity, the High Court may make such order in the case as it thinks fit. So the High Court may call for the record of any case which has been decided by any court that is subordinate to such High Court and in which no appeal lies and if such subordinate court has exercised a jurisdiction that is not vested in it या फिर टू हैव एक्सरसाइज टू हैव फेल टू एक्सरसाइज द जुरिसडिक्शन सो वेस्टेड या फिर एक्सरसाइज द जुरिसडिक्शन इलीगली और विद मटीरियल इररेगुलरिटी देन द हाई कोर्ट हैज द पावर कैन मेक एनी ऑर्डर दैट इट थिंक्स फिट. सो दिस फर्दर सेज दैट द हाई कोर्ट शैल नॉट अंडर दिस सेक्शन वेरी और रिवर्स एनी डिक्री और ऑर्डर अगेंस्ट विच एन अपील लाइज ईदर टू द हाई कोर्ट और टू एनी कोर्ट सबॉर्डिनेट टू दैट एंड अ रिविजन शैल नॉट ऑपरेट एज अ स्टे ऑफ सूट और अदर प्रोसीडिंग बिफोर द कोर्ट एक्सेप्ट वेयर एनी सूट और अदर प्रोसीडिंग स्टेड बाय द हाई कोर्ट. दिस डज नॉट मीन द स्टेइंग ऑफ द सूट अनलेस की कोर्ट उसको ना स्टे कर दे. सो हेयर एनी केस मीन्स एनी केस विच हैज बीन डिसाइडेड includes any order made. If the court has made any order also, उसके against भी revision file हो सकती है. Includes any order made or any order deciding an issue in the course of the suit or other proceeding. तो किसके पास authority है? High court के पास कि वो कभी भी किसी भी subordinate court का record मंगवा सकती है which has been decided by any court that is subordinate to such high court and this any case decided includes any order also. Now what is the difference between these three? So we have seen what is reference, what is review, what is revision. So limitation for filing review is 30 days. What is the limitation for filing the revision application? That is 90 days. The period of limitation for preferring a revision application is 90 days from the date of the decree or order which is sought to be revised. So this is given where? This is given under Article 131 of the Limitation Act. So ye hame kahan pe diya hua hai? This is dealt under Article 131 of the Limitation Act. Now what is the difference between these? What is the difference between reference and review, reference and revision? So first of all, let's see what is the difference between reference and review. So reference is dealt under section 113 and review is dealt under section 114. In reference, reference kaun karta hai? Okay, reference is made by the subordinate court. Wo kisko matter refer karti hai? That is to the high court. रिव्यू में एप्लीकेशन कौन करता है? इन रिव्यू द एप्लीकेशन इज मेड बाय द एग्रीव्ड पार्टी. इन रेफरेंस द हाई कोर्ट अलोन कैन डिसाइड द मैटर्स ऑन रेफरेंस. हाई कोर्ट अकेले डिसाइड कर सकती है. रिव्यू ऑन द अदर हैंड इज डिसाइडेड बाय द कोर्ट विच पास द डिक्री और ऑर्डर. रिव्यू कौन करता है? बाय द सेम कोर्ट. जरूरी तो नहीं है कि वो हाई कोर्ट. तो रेफरेंस मेक
हाई कोर्ट डिसाइड कर सकती है मैटर को. रेफरेंस इज वेन मेड, रेफरेंस इज मेड ड्यूरिंग द पेंडेंसी ऑफ ए सूट, अपील और एग्जीक्यूशन प्रोसीडिंग. वाई एन एप्लीकेशन फॉर रिव्यू दैट कैन बी मेड ओनली आफ्टर द डिग्री इज पास्ड और द ऑर्डर इज मेड. एप्लीकेशन फॉर रिव्यू के लिए कब की जा सकती है? ओनली आफ्टर द डिग्री इज पास्ड और द ऑर्डर इज मेड. एंड ग्राउंड जो है वो दोनों के डिफरेंट हैं एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. दीज आर द डिफरेंसेज बिटवीन रेफरेंस एंड रिव्यू. सेकेंड इज दैट इज रेफरेंस एंड रिविजन. तो फर्स्ट इज दैट इज रेफरेंस. इन रेफरेंस द केस इज डिसाइडेड टू द हाई कोर्ट बाय अ कोर्ट सबॉर्डिनेट टू इट. रेफरेंस में कौन केस डिसाइड करता है? इन रेफरेंस द केस इज डिसाइडेड टू द हाई कोर्ट by a court that is subordinate to it. Whereas in case of revision, the jurisdiction of the High Court is invoked either by the aggrieved party or by the court suo motu. In reference, the case is referred to the High Court by a court that is subordinate to it. Whereas in revision, the jurisdiction of High Court ki wo invoke karti hai ya to aggrieved party ya the High Court suo motu. जो ग्राउंड है रेफरेंस का दैट इज द रीजनेबल डाउट ऑन इक्वेशन ऑफ लॉ. वेयर एज जो ग्राउंड है रिवीजन का दैट इज द ज्यूरिसडिक्शनल एरर ऑफ द सबॉर्डिनेट कोर्ट. क्या है ज्यूरिसडिक्शनल एरर सबॉर्डिनेट कोर्ट का? नाउ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन रिव्यू एंड रिवीजन? सिमिलरली यू कैन जस्ट इफ यू हैव अ क्लैरिटी ऑन द कॉन्सेप्ट्स देन यू कैन इजिली राइट द डिफरेंसेस. तो रिव्यू एंड रिवीजन में क्या डिफरेंस है? The revisional jurisdiction can only be exercised by the High Court. While review कौन exercise करता है? By the very court which passed the decree or order. Revisional power can be exercised by the High Court only in case where no appeal lies to the High Court. So what we have read is, where no appeal lies, there only the revision application can be filed. But review can be made even when an appeal lies to the High Court. Next is revisional powers can be exercised by the High Court even suo motu. Revisional powers can be exercised by the High Court even suo motu. But for review, an application has to be made by the aggrieved party. Jo powers hai revision and review ki, that can be exercised on different grounds there are, that we have already discussed. Review mein What we have studied is कि जहाँ पे कोई अपील लाई नहीं करती, अपील लाई करती है तो प्रेफर नहीं की गई या फिर बाय अ डिसीजन ऑन ए रेफरेंस फ्रॉम ए कोर्ट ऑफ स्मॉल कॉजेज. वेयर एज वॉट वी हैव स्टडीड अंडर दैट इज रिविजन इज जहाँ पे कोई ज्यूरिसडिक्शनल एरर होता है तो देयर द रिविजन एप्लीकेशन इज फाइल्ड. तो रिविजनल पावर्स कैन बी एक्सरसाइज बाय द हाई कोर्ट इवन सुओ मोटो या फिर ऑन इट्स ओन मोशन. Whereas review कौन file कर सकता है? Court suo motu नहीं करती है. Only the aggrieved party files the review application. The order granting the review is appealable as we have already discussed. But an order passed in the exercise of revisional jurisdiction that is not appealable. So an order granting the review is appealable, but an order passed in the exercise of the revisional jurisdiction is not appealable. So this is regarding your three topics, that is reference, review and revision. You need to remember the sections, orders. So what is important, what is unimportant, that you must know regarding your exam, how you can rapidly revise your subjects. So that you can do by joining this batch that I have already told you. So this is a batch that is starting from 23rd of Jan. You can just log the date and you can just check out the description box for more details. I have already told you. And you have a chance to win scholarship, that is 15 Jan ko ye test ho raha hai, theek hai. So kal ye aapka test hai, so aapke paas chance hai, aap scholarship ko win kar sakte ho and aap free mein jo hai prepare kar sakte ho judiciary ke liye. So another thing is, this is Bihar judiciary batch.
दैट इज स्टार्टिंग फ्रॉम द 12th of Jan, 9 months का ये बैच है. दिस इज़ कर्नाटका स्टेट जुडिशरी बैच, दिस इज़ अनदर प्रारंभ बैच, दिस इज़ रैपिड रिविजन बैच फॉर यूपी एंड छत्तीसगढ़ जुडिशरी. दिस इज़ द थ्यूरी अलॉन्ग विद द थ्यूरी क्लासेज. आप जो है टेस्ट सीरीज भी दे सकते हो. सो वंस यू टेक द सब्सक्रिप्शन ऑफ वन अकेडमी, डिफरेंट थिंग्स आर अवेलेबल टू यू. दैट इज यू हैव द टेस्ट सीरीज अवेलेबल इन ईच एंड एवरी वे. सो दिस इज दैट यू कैन सी ऑन द स्क्रीन. थैंक यू सो मच एवरी वन, एंड यू कैन फॉलो मी ऑन द टेलीग्राम चैनल. That is given in the description.